नमस्कार बंधुगण समस्त को शारदीय संध्यार अभिनंदन। मोर ए घरोई उपचार चैनल को मुझे आउ गोटे उपचार कहवा जाऊँगी सेटा काश। आपण को कौन काश कमुना कि तेणु आप बिल्कुल चिंता करूँ ना। आपण जदि बासंग पत्र जानते तादर 5-7टी नहीं आसतु एवं संध्या समय फुटे दिंतु। कप पानी फुटे अध कप हो गले तादे नख उषुमुवा अवस्था अध चामच महू पकाई ताकू गोलैक संध्या और सका पीयंतु। देखिए काश आपणकर कमिज। आदि न कमिला आपण मंगलवार दिन लाजकोली गछर चेर को आनी बेकरे बांधिले बहु पुराणा काश भल हो बहु परिचित रही।